कोई आखिरी इच्छा? इच्छा पूरी करने का इतना ही शौक है तो एक गाना गाने दो। साला मौत सामने खड़ी है और इसे गाने की पड़ी है। गाने दो ना सर। वैसे भी इनके यहाँ दो ही चीजें तो फेमस है, एक टेररिज्म और दूसरा गाना बजाना। सियाचिन की -50 डिग्री से लेकर जैसलमेर की चिलचिलाती 50 डिग्री की धूप में देश की रक्षा करते हैं हम। रोटी खाने के लिए माँ का आंचल और बीवी का पल्लू।